नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ नोकिया G10 है आपके पास या फिर जी सीरीज़ का कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप ये जो टच साउंड है और टच वाइब्रेशन है इसको आप कैसे बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे एरो पे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा टच साउंड, ये बंद है ऑलरेडी। तो यहाँ पे टच का जो वाइब्रेशन है ये आप यहाँ से बंद कर लेंगे। अब यहाँ पे नॉर्मली आप बैक करेंगे तो आपको वाइब्रेशन और टच का साउंड देखने को नहीं मिलेगा। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।